दोस्तों आपने अपनी लाइफ में बहुत तरह के नए नए इन्वेंशंस को देखा होगा जो दुनिया भर में अपनी टेक्नोलॉजीज का परचम लहरा चुके हैं। लेकिन दोस्तों आज मिलिए राजस्थान के एक छोटे से जिले में रहने वाले एक ऐसे शख्स से जिनका नाम योगेश नागर है। जो योगेश ने अपनी महज 19 साल की उम्र में एक ऐसा कारनामा कर दिया था कि बड़ी बड़ी कंपनियां भी हैरान होकर रह गई थी। असल में दोस्तों ये योगेश का कारनामा एक ट्रैक्टर का था। जो योगेश ने अपनी 6 महीने की दिन रात मेहनत से एक ऐसा रिमोट कंट्रोल ट्रैक्टर बना दिया कि आप उसे 1.5 किलोमीटर दूर बैठकर भी अपने खेत में इस ट्रैक्टर से काम करा सकते हैं। और यहाँ तक कि आप इस ट्रैक्टर के सारे पार्ट्स को रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं।